ब्लेस यू, थैंक यू। क्या आपने कभी सोचा है कि जब आप छींकते हो तो आपके आसपास बैठे हुए लोग आपको ब्लेस यू क्यों कहते हैं? और क्या छींकने से हम मर भी सकते हैं? इसका साइंटिफिक रीजन ये है कि जब आप छींकते हो तो आपका दिल 1 मिली सेकेंड के लिए धड़कना बंद कर देता है, और अगर आप अपनी छींक को रोक के रखते हो तो आपको सीरियस इंटरनल इंजरी भी हो सकती है और आपकी मौत भी हो सकती है। अगर आपको इसी तरह से नॉलेजेबल और यूनिक फैक्ट्स जानने हो तो आप हमारे चैनल फैक्ट स्ट्रीट को सब्सक्राइब कर सकते हो, और आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक कर देना, और आप ये वीडियो को जरूर शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ।